लगी तो नहीं तेरे को? ब्रेक नहीं काम कर रही? सो हेलो गाइस, क्या हाल है मेरे भाई? कैसे हो सारे? ठीक हो? सो गाइस, अब गाइस वो देखो झूले पे कैसे बैठ के अपनी गर्लफ्रेंड से बात कर रहा है। भाई इधर खोलना अपना, दिखाएगा नहीं लोगों को कौन है तू। भाभी देख लो, ये मेरे साथ होता है, चेक कर लो। अभी भाभी भी देखेगी। सो गाइस, चेक कर रहे हो सोनू भाई? गाइस इसको कल ही अभी वॉश कराया था, हालत देख लो क्या हो गया। मेरी तो सेक्सी लग रहा है यार। श्री राम, राइड विद भुवन। सो गाइस निकलते हैं, बाइक को करते हैं कोड स्टार्ट। गाइस गर्मी इतनी है ना, तो तभी आज प्लान किया कि थोड़ा शाम मतलब थोड़ा शाम होने पे निकलेंगे कि मौसम ना ज़्यादा गर्म ना ज़्यादा ठंडा, ठीक ठीक रहे। तो गाइस अभी जा रहे हैं बाइक का पीछे वाला टायर डलवाने, क्योंकि गाइस अब फाइनली वो टाइम आ ही गया है कि इसको अलविदा करने का। क्योंकि गाइस मैं बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था, पंचर इसके 3 और निकल गए। मैं चेक करा के लाया था, ठीक है। पहले 2 थे छोटे छोटे, वो तो थे ही, पर अभी 3 और निकल गए। तो गाइस अब निकलते हैं, इसको पंचर लगवाते हैं, ठीक है। गाइस गर्मी चेक कर रहे हो? गाइस चेक करो, अपनी एनएस लगी है। आजा गाइस, हम चलते हैं। ये लगा अपनी बंदी के साथ। ठीक है, तो क्योंकि गाइस टायर अभी आपने देखा पीछे पूरा खत्म ही हो गया हुआ है। गाइस लगी तो नहीं तेरे को? पैर नहीं लगा, वो यहाँ से टक्कर लगी ना इधर, तो वो हो गया नीचे। चलो कोई नहीं यार। आप ठीक हो ना भैया? आप ठीक हो ना? चलो कोई नहीं। लगाए थे साइड पे, लगा, 1 मिनट देख ले पहले। गाइस मेरे को लड़की कहाँ से आ रही है, लड़की कैसे शौक होगी पीछे। अभी पूछता हूँ उससे। गाइस लगी तो नहीं तेरे को? ब्रेक नहीं काम कर रही? तो वहाँ ब्रेक फेल होगी तेरी है। पीछे वाली कर रही है ना काम। गाइस इसका भी क्रैश हो गया, इसकी ब्रेक ही नहीं काम कर रही है अब। ये तार ही टूट गई यहाँ से, ये देख, ये अलग हो गया रबड़, ये देख, ये मैकेनिक से। मैकेनिक अभी वाकफ। कहाँ चला गया वो?
ਕਹਿੰਦੀ ਹਾਂ ਆ ਕਿ ਨਾ ਪੁੱਛਦੀ ਉਹ ਲੱਭਦੀ ਬਹਾਨੇ ਫਿਰਦੀ ਕਦੇ ਕਾਫੀ ਕਦੇ ਚਾਹ ਪੁੱਛਦੀ ਆਏ ਸੱਚੀ ਕੁੜੇ ਦਸਾਂ ਤੇਰੇ ਨਖਰੇ ਦਾ ਤੋੜ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਤੇ ਪੜਾਇਆ ਸਾਨੂੰ ਲਾਈ ਕਾਦੀ ਲੋੜ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਹੱਸਾ ਤੇਰਾ ਕੁੜੇ ਮਾਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਜਾਂਦਾ ਗੱਲ ਲੱਗੀ ਚੱਲੂ ਹੋਰ पिस्टन ही लग हो गया यहाँ से माए। पिछला टायर डाल दो भैया परेशान हो गया हूँ, खत्म हो गया ये बिल्कुल। इसमें अभी 6 पंचर और निकले, सुबह चेक करा के अब डाल ही दो यार। पंचर लगवाए नहीं है मैंने, अब डाल। हाँ ये गोल्ड करवाया मैंने। हाँ हाँ नया लाना। दिखा दो मेरे को, वो कह रहे हैं दो, एक 3000 के आसपास वाला, एक 2700 रुपये के आसपास वाला, दोनों दिखा दो मेरे को। कर दो भैया, कभी कुछ ऐसे भी कर दिया करो यार, कर दिया करो यार, कभी कर दिया करो कुछ माँ है। अरे भाई न्यू टायर आ गया अपना सेम। अब गाइस इसको भी हमने पेंट कराना है गोल्डन तगड़ा वाला निकर साहब का। बाइक चेक कर रहे हो अपनी यार, मजा आ गया। गाइस चेक कर रहे हो ये टायर ओरिजिनल, इस जर ने कितना साथ दिया था मेरा, देख लो गोल्डन कलर। ये गाइस मैं साथ लेके जाऊंगा घर पे, पर लेके कैसे जाना भाई। गाइस देख रहे हो पंचर, अंदर देखो पंचर ही पंचर है, वो देख लो गाइस, किलो पंचर है इसमें। पूरा 3000 है पूरा। कोई करके तुड़ गई लड़के गल भी हुई ना साडी चिके कलिया बैठे जी नहीं लगदा फिर तेरे बिल कुछ नहीं सजदा होए होए नी तू सोनी वाली करदा दिल मिलन नु काली कातों तू डरती कुड़िए ला लई मेरे नाल जे यार। गाइस अब देखते हैं NS वर्सेस 220।
गाइस कहाँ रह गया वो? पीछे ठुको तो नहीं गया वो? गाइस हम 200 सीसी ऐसी भगाते हैं भैं जो 1000 सीसी आ जाए फिर तो हम हवा में उड़ेंगे। यहाँ से चलते हैं ना। तो चेक कर रहे हो गाइस फाइनली कहाँ आ गए कितने दिनों के बाद सिद्रा। गाइस वो बात है पहले वो सिद्रा पहले वाला सिद्रा नहीं रहा। सो गाइस अभी उधर यूट्यूबर वगैरह खड़े थे पर अपना दिल एक ही पे है और उसी से मिलेंगे बस। अब सिद्रा चक्कर लगाया बहुत दिनों के बाद। गाइस इसको फर्क पड़ा थोड़ा सी परफॉर्मेंस में, आपको पता है अभी थोड़ा सा फर्क पड़ा। तो गाइस फिर आज का व्लॉग करते हैं यहीं पर एंड। आई होप आपको सही लगा होगा। सो गाइस प्लीज़ अपने भाई को सपोर्ट कर दो, ढेर सारा प्यार करो। गाइस आप ऐसे सपोर्ट कर रहे हो ना कसम से बहुत सही लग रहा है ऐसे। आप बस सपोर्ट करते चलो गाइस, ढेर सारा प्यार करो, आपका भाई सबसे ऊपर जाएगा, इतनी मैं गारंटी देता हूँ। मिलते हैं गाइस फिर आपको नेक्स्ट व्लॉग में, ठीक है गाइस? तब तक के लिए सब ख्याल रखो अपना। भाई क्या